हेलो फ्रेंड्स, आपकी पेट्रोल कार में होने वाली मिसफायर या फिर इंजन की वाइब्रेशन, दोनों का रीजन और सॉल्यूशन बताता हूं मैं आपको आज। ध्यान से देखना आप। ये आपकी गाड़ी का जो इंजन है मोस्टली वाइब्रेशन जब करता है जब इसका कोई एक सिलेंडर मिसफायर हो रहा हो। मिसफायर होने का सबसे बड़ा रीजन जो है वो स्पार्क प्लग होते हैं, जो किसी गाड़ी में 3 या किसी में 4 होते हैं। स्पार्क प्लग कुछ इस टाइप के होते हैं और इसके बीच में जो गैप दिख रहा है आपको, ये गैप चारों स्पार्क प्लग का बिल्कुल बराबर होना चाहिए। कुछ कंपनियों के अलग अलग स्पार्क प्लग होते हैं, उनका गैप भी अलग अलग होता है, मगर तीनों स्पार्क प्लग या चारों स्पार्क प्लग का जो गैप है वो बिल्कुल बराबर होना चाहिए। इस गैप को मेजर करने के लिए इस तरीके का टूल यूज किया जाता है। तो अगर आपकी कार में भी वाइब्रेशन या मिसफायर जैसी कोई सीन हो रहा है तो आप अपनी कार के स्पार्क प्लग को चेक करें, उनके गैप को चेक करें। ये छोटी छोटी सी इंफॉर्मेशन है, जरूरत पड़ने पे बहुत ज्यादा काम आती है और आपके पैसे भी बचाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना।